तो मैं मदरसा के बच्चे को कहता हूं, तू हल्का ना ले अपने आप को। खड़ा कर दिया ना अल्लाह ने अपना एक बंदा जो सिर्फ मदारिस की तौकीर और ताजीम के ऊपर जिंदगी लगाएगा अपनी। इन डेरों की खिदमत कर, तेरे जनाजों के ऊपर रश खड़े होंगे इनकी खिदमत करके। इन मदरसों की तौकीर और ताजीम पर जिंदगियां लगाएं, इनको खून दें अपना माठा बच्चा ना दें इनको। गिव देम द मोस्ट इंटेलेक्चुअल एंड द मोस्ट टैलेंटेड बीइंग, सबसे पावरफुल पट्टा भेजें मदरसे के अंदर, ताकि वो मसरत हिला दे जाके अपनी तकरीरों के साथ, अपने इल्म के साथ जंग ले अपने आप से, तनाइयां काट, शोहरत से दूर हो जा, ये लाइमलाइट कैमरों को लात मार दे। देख अल्लाह तुझे कहां से इमाम बुखारी की तरह सुल्तान बना के लेके आएगा, कैसे तुझे मार्केट में लोग बुलाएंगे।